टू फैमिली। तो कैसे हो आप सभी? स्वागत है आपका मेरे इस नए ब्लॉग में। तो भाई देखो, कल क्या हुआ कि ऑफिस में बैठा था, वो मधुमक्खी होती है ना, पीली वाली मधुमक्खी कहते थे उसे, यहीं पे काट लिया। पहले भी यहीं पे काटा था, दोबारा यहीं पे काट लिया। ठीक है। अब बात किस पे करनी है? मैं देखो, जो मैंने भाई माइक लिया था, ठीक है, उसमें क्या हो रहा है, अगर मैं यहाँ जैसे रूम में रिकॉर्ड करता हूँ कोई इशू नहीं होता, बट अगर मैं बाहर रिकॉर्ड करता हूँ, जैसे ट्रैफिक हो गया तो ट्रैफिक साइड हो गया, ट्रैफिक में क्या होता है, क्योंकि नॉइज़ ज़्यादा होती है उस समय, बाइक की, कार की, जो भी है सेक्टर व्हीकल है, तो उसमें क्या होता है, मेरे को लगा कि ट्रैफिक में इतना नॉइज़ नहीं आएगा, बट अभी जब मैंने एक दो वीडियो ऐसे रिकॉर्ड करके ट्राई किया उस माइक से, है ना, तो पता चला कि मतलब इसकी दिक्कत ज़्यादा ही आ रही है। मतलब मैंने सोचा कि एकदम क्लियर वॉइस आएगी मेरी, बट उसमें ऐसा नहीं हो रहा है। तो फिर मैंने सोचा अब या तो इसे चेंज करेंगे। चेंज मैंने कहा था उस भाई से कि भाई चेंज कर लो, बट उसने चेंज करने के लिए मना कर दी कि भाई आपने यूज़ कर लिया इसे तो अब चेंज नहीं होगा। चलो कोई बात नहीं, इशू नहीं है उसका। अब इसके लिए माइक या तो मेरे को दूसरा लेना पड़ेगा, या इसके लिए कुछ और रास्ता निकालना पड़ेगा, क्योंकि ऐप से भी हम कितना भी नॉइज़ क्लियर करेंगे तो नहीं होता है। तो या तो आप लोग मुझे सजेस्ट करो कि कौन सा माइक लें इसके लिए, तो अच्छी कंपनी का। कंपनी ये भी अच्छी है, बट इसमें क्या है कि अगर ज़्यादा नॉइज़ हो रहा है बैकग्राउंड में, तो ये मतलब उसको कहते हैं कि एकदम क्लियर नहीं कर पा रहा है, यानी कि हमारी वॉइस को एकदम क्लियर नहीं कर रहा है। तो या तो मैं सोच रहा हूँ कि इसे भले ही थोड़ा कॉस्टली पड़ जाए, तो ऐसे था 500-600 के आसपास था, तो मैं सोच रहा हूँ इससे थोड़ा कॉस्टली ले लिया जाए, ताकि उसमें एकदम क्लियर आए वॉइस, है ना, क्योंकि जब तक वॉइस क्लियर नहीं होगी तब तक भाई ब्लॉगिंग में मज़ा नहीं आता। मैं बाहर जाऊँगा ऐसी ब्लॉगिंग करने, हाँ भाई क्या हाल चाल है, तो बैकग्राउंड में अगर नॉइज़ आएगी तो भाई बेकार है ब्लॉगिंग करना। कि इससे अच्छा है या तो फिर ब्लॉगिंग करो ही मत। ठीक है, क्योंकि वॉइस पे सारा खेल होता है ब्लॉगिंग का, है ना। तो मैंने सोचा कि माइक चेंज किया जाए दूसरा, और मैं अभी तो संडे को ही देखूंगा, क्योंकि संडे को ही अपना लीव रहता है। अगर अच्छा माइक दिखा ठीक है, अदरवाइज़ क्योंकि इस माइक से काम मेरे को लगता नहीं कि बनेगा, है ना, क्योंकि हम पब्लिक में भी इतनी तेज़ नहीं पहुंच सकते यार कि सामने वाला डर जाए, है ना। या तो आप लोग कमेंट में बताओ कि कौन सा माइक सही रहेगा लेना। ओके, आप लोग मुझे बताना, फिर उसके बाद मैं माइक लेता हूँ। ओके, ठीक है, बाय।